इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मेरा नाम अर्जुन है और आज मेरे पास ये डेल का कीबोर्ड है आपको दिखाने के लिए। ये कीबोर्ड मैंने अमेज़ोन से मंगाया है और ये मुझे अमेज़ोन पर 518 रुपये का पड़ा। तो ये कीबोर्ड काफ़ी सस्ता और टिकाऊ है, बाकी तो इसे यूज़ करके पता लगेगा कि ये कितना बढ़िया है। तो चलिए इस रैपर को काट देते हैं और देखते हैं कीबोर्ड कैसा है। इससे पहले मैं लॉजिटेक का K200 सीरीज़ का कीबोर्ड यूज़ कर रहा था, पर उसकी कंट्रोल की ख़राब हो गई है, तो मैंने ये कीबोर्ड मंगाया है। कीबोर्ड का बॉक्स वाइट कलर का है और फ्रंट साइड में कीबोर्ड की फ़ोटो दी गई है और कोने में मल्टीमीडिया कीबोर्ड लिखा हुआ मिलता है, क्योंकि हमें इस कीबोर्ड में मल्टीमीडिया कीज़ भी मिलती है, जैसे वॉल्यूम अप डाउन, म्यूज़िक प्ले, पॉज, फॉरवर्ड बैकवर्ड बटन्स वगैरह। इस कीबोर्ड का मॉडल नंबर KB216 है। इस बॉक्स के बैक साइड में भी हमें एक फ़ोटो मिलती है कीबोर्ड की, डेल का लोगो और प्रोडक्ट डिटेल्स मिलती है, जैसे इसका मॉडल नंबर, मैन्युफैक्चरिंग डेट और कीबोर्ड की MRP है 9,999 रुपये, पर मुझे ये कीबोर्ड 518 रुपये का मिला अमेज़ोन पर। तो मैं आपका अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा और अब आपको दिखाता हूँ कि इस बॉक्स में क्या क्या मिलता है। इस मेन बॉक्स के अंदर हमें ये ब्राउन कलर का कार्डबोर्ड बॉक्स मिलता है, जिसमें सबसे ऊपर हमें कीबोर्ड मिलता है प्लास्टिक के अंदर। एक बार कीबोर्ड को साइड में रख देते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में और क्या क्या है। बहुत से लोग परेशान रहते हैं कि अगर मैंने कुछ ऑनलाइन ख़रीदा और नकली आ गया तो क्या करेंगे। तो इस कीबोर्ड में आपको ये पास मिलता है, जिसको स्क्रैच करने पर आपको एक यूनिक कोड मिलेगा, जो आप दी गई वेबसाइट पर डालेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि प्रोडक्ट असली है या नहीं। मैंने इस कीबोर्ड का ऑथेंटिसिटी कोड ऑनलाइन चेक कर लिया था और ये वाला कीबोर्ड ओरिजिनल डेल का ही कीबोर्ड है। इसके बाद हमें ये यूज़र मैनुअल मिलता है और इस कीबोर्ड के साथ हमें 1 साल की वारंटी मिलती है। तो चलिए अब कीबोर्ड को इस प्लास्टिक रैपर से निकालते हैं। कीबोर्ड ब्लैक कलर का है और काफ़ी स्लिम है। कीबोर्ड की डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छी है और इतने छोटे साइज़ में भी हमें फुल कीबोर्ड मिलता है न्यूमेरिकल कीज़ के साथ। इस कीबोर्ड को आप कोई भी लैपटॉप या कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं इस USB पोर्ट के थ्रू। और ये जो केबल है इसकी लेंथ है 2 मीटर। कीबोर्ड के बटन्स का ट्रैवलिंग टाइम काफ़ी कम है, क्योंकि ये काफ़ी स्लिम कीबोर्ड है। iMac के साथ एप्पल का कीबोर्ड आता है, कुछ वैसी कीज़ है इस कीबोर्ड की। इस कीबोर्ड में हमें ये फंक्शन की भी मिलती है, जिससे आप यूज़ करके मल्टीमीडिया बटन्स यूज़ कर सकते हैं। वॉल्यूम अप डाउन म्यूट आप डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं, और अगर आपको सॉन्ग पॉज प्ले फॉरवर्ड बैकवर्ड करना है तो आपको फंक्शन की भी प्रेस करनी पड़ेगी। इससे पहले मैंने लॉजिटेक के कीबोर्ड्स यूज़ किए हैं, पर 1-2 साल में उन कीबोर्ड्स में कोई ना कोई दिक्कत आ ही जाती है। जैसे ये वाला लॉजिटेक का कीबोर्ड है जो मैं यूज़ कर रहा था, इसमें मल्टीमीडिया बटन्स हमें यहाँ ऊपर अलग से मिलते हैं और इसमें कोई फंक्शन की नहीं है। ये कीबोर्ड काफ़ी मोटा है, तो की ट्रैवलिंग टाइम भी ज़्यादा है डेल के कीबोर्ड के सामने। ये वॉल्यूम अप डाउन बटन का डेमो है, जिसमें आप नीचे स्क्रीन में लाइव देख सकते हैं। इसके बाद ये सर्च बटन का डेमो है फंक्शन की दबाकर। कीबोर्ड के नीचे आपको ये क्लिप्स भी मिलती है, जिससे आप कीबोर्ड की हाइट बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।